ऊपर जेब में डाल ले, उड़ेगा फिर कैमरे पे आ जाएगा। अब हम लोग कपेरो लेके पास हैं। हाफ रास्ते में, अभी आधा हुआ रास्ता, हाफ हो गया तकरीबन। लास्ट टाइम हम फंसे थे, अभी मुनासिब बारिश है, हाँ। लेकिन लास्ट में हमारे पास ये वाला कवर नहीं था, पॉलीथीन नहीं था ना आपके पास। हमारे पास। तो अभी बारिश ज्यादा है, हमने बहुत ज्यादा अभी, लेकिन ये है कि सर अभी आधा रास्ता बड़ा है, आधा रास्ता भी आधा बड़ा रास्ता हुआ अभी, और काफी खतरनाक रास्ता है। और ये मौसम ऐसे भी में देख नहीं ले है। क्या है, मौसम भी बहुत, मौसम भी अनप्रिडिक्टेबल है। तो कभी ये फॉग हो जाती है, कभी बारिश आने लग जाती है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि